लगी है, इसे खा लेता हूँ। अरे बाप रे। चिंटू भागो यहाँ से, यहाँ सिर्फ मेरा राज चलेगा। चिंटू देखो, ये रोबोट तो तुमसे अच्छा है, मेरी सारी बात मानता है। रोबोट ताली बजाओ बेटा। अरे वाह, शाबाश। अब हार्ट बनाओ, हार्ट बनाओ, दिल बनाओ। ये शाबाश। अरे तुम तो बहुत ही समझदार हो, बहुत इंटेलिजेंट हो। देखा चिंटू, ये रोबोट कितना प्यारा है, कितना क्यूट है और कितना इंटेलिजेंट भी है, लेकिन तुम बेवकूफ हो बिल्कुल। अच्छा ठीक है, तो फिर मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ। इसी रोबोट को रखो अपने पास। दोस्तों, क्या मैं आपके घर आ सकता हूँ? बोलो बोलो बोलो।